गाइस आज की इस कमाल के वीडियो में ना काफ़ी मज़ा आने वाला है। एंड गाइस इस वीडियो में हम देखने वाला है कि एक कीबोर्ड के अंदर किस तरीके का नज़ारा होता है एंड कीबोर्ड किस तरीके से फंक्शन करते हैं, किस तरीके से कमेंट देता है एंड सभी के बारे में जो है बात करने वाला है एंड डिस्कस करने वाला है एंड आप लोगों को प्रैक्टिकली दिखाने वाला है, जब खोल के आप लोगों को प्रैक्टिकली दिखाने वाला है, जो कि शायद ही कभी कम लोगों ने किया होगा। सो इन सभी टाइप का वीडियोस आप लोगों को सिर्फ टेक यूट्यूब चैनल पे ही मिलेगा। तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रख दीजिए, क्योंकि आगे में बहुत ही दमदार वीडियो आने वाला है। अभी फिलहाल मेरा उतना सब्सक्राइबर नहीं था, इसलिए मैं जो है उस टाइप का वीडियो नहीं आ रहा। जब सब्सक्राइबर आ जाएगा तो गाइस मैं जो है एक एक करके लॉन्च करते रहूँगा ग्रेनेड को। तो गाइस खैर छोड़िए, मजाक तो छोड़िए, बट गाइस आगे में बहुत दमदार वीडियो आने वाला है। तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख दीजिएगा एंड गाइस आप लोगों को बेल आइकन को भी क्लिक करके ऑल पे प्रेस कर देना बहुत जरूरी है। तो गाइस चलिए गाइस इस कमाल का वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस लेट्स गेट स्टार्टेड आफ्टर शॉर्ट इंट्रो। एंड यू वाचिंग टेक यूट्यूब चैनल। सो आज की नया वीडियो में आप सभी लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। सो आज पहले ही बता दूं, कीबोर्ड जो है आप लोगों को मेनली दोनों प्रकार का ही देखने को मिलता है, दोनों प्रकार का ही आप लोगों को देखने को मिलेगा। मेनली मैंने पहले ही बता दिया, मेनली एक होता है आप लोगों का मेम्ब्रेन कीबोर्ड, जिसका एक ही एक मेम्ब्रेन मतलब एक जगह पर चिप्स या पर मतलब कह सकते हो प्रोसेसर वगैरह होता है थोड़ा बहुत, मतलब कि एक मेम्ब्रेन टाइप का होता है जिसके अंदर जो है आप लोगों का प्रोसेसर टाइप का छोटा मोटा प्रोसेसर या फिर कह सकते हो ट्रांजिस्टर इस टाइप का कुछ रहता है। एंड उसी के साथ जो है आप लोगों का कनेक्टेड रहता है पीसीबी बोर्ड, जिसका फुल फॉर्म होता है प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। उस पीसीबी बोर्ड के अंदर जो है आप लोगों का की कैप्स जाके क्लिक करता है, वहां से ही जाके आपका सभी के सभी डेटा जो है उस मेम्ब्रेन के अंदर जाता है एंड उस मेम्ब्रेन जो है आपका यूएसबी या फिर जो भी केबल है उससे जो है कनेक्टेड होकर आपका पीसी के अंदर डेटा को ट्रांसफर कर देता है। ये रहता है आपका मेम्ब्रेन कीबोर्ड। और बाकी रहता है गाइस वो है आपका मैकेनिकल कीबोर्ड। एंड ये जो मैकेनिकल कीबोर्ड है इन सभी का जो है एक एक अलग अलग स्विचेस रहता है एंड स्विचेस अलग अलग तरीके से अलग अलग आप उनका खुद का ही कमांड देके उनका खुद का ही एक एक अलग अलग स्विचेस रहते हैं। इससे जो है काफ़ी ज़्यादा इन लोगों का स्टे होता है, मतलब ये जो है काफ़ी दिन तक चलता भी है। एंड गाइस ये जो मैकेनिकल कीबोर्ड होता है काफ़ी ज़्यादा रगड़ एंड सॉलिड माना जाता है। एंड जो लोग जो है ज़्यादातर टाइपिंग या फिर हाई फाई टाइपिंग के ऊपर काम करते हैं वो लोग जो है एक मैकेनिकल कीबोर्ड को ही प्रेफर करते हैं। सो गाइस ऑब्वियसली बात है, ये मैकेनिकल कीबोर्ड इतना दमदार हो तो इसका प्राइस भी तो ज़रूर ज़्यादा होगा। सो गाइस एक मैकेनिकल कीबोर्ड जो है ना काफ़ी ज़्यादा प्राइस का होता है। सो इसके बारे में जो है बाद में बात करेंगे किसी और नया वीडियो में कि एक मैकेनिकल कीबोर्ड और एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड के अंदर क्या क्या फ़र्क है। सो सब बाद में बात करेंगे एक अलग से वीडियो के अंदर। अगर वो वीडियो आ गया तो मैं यहाँ पर आई बटन पे दे दूंगा एंड एंड स्क्रीन पे तो दे ही दूंगा। सो चलते हैं इस वीडियो में दिखाने वाला है कि एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड जो कि पहला वाला था मेम्ब्रेन कीबोर्ड के अंदर किस तरीके से मैकेनिज्म रहता है, सभी के सभी बारे में जो है इस वीडियो में बात करने वाला है। काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेटिव एंड इंटरेस्टिंग सा होने वाला है। तो चलते हैं इस कमाल का वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड। सो अभी फिलहाल हमारे सामने एक बहुत ही कमाल का एक कीबोर्ड आ चुका है, जो कि गाइस एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड है, जो कि काफ़ी कम प्राइस के अंदर काफ़ी दमदार सा प्राइस पॉइंट के अंदर आपको देखने को मिल जाता है। एंड इसका बिल्ड क्वालिटी काफ़ी दमदार है। इसका लिंक मैं आई बटन पे दे रखा हूँ, इसका हम रिव्यू कर चुके हैं। काफ़ी दमदार सा कीबोर्ड है। अब गाइस इसका जो कीबोर्ड है काफ़ी दमदार से काम करता है, फटाफट एकदम टाइपिंग करता है। सो इसको हम जो है पहले खोलने वाला है पीछे की तरफ से। इसको खोलने के लिए बस सिंपली हमको बस इसका पीछे का पोर्शन है इसको खोल लेना पड़ेगा। इसको खोल देने के लिए हम लोग को जो है स्क्रूज को अनस्क्रू करना पड़ेगा। तो फटाफट जो है इस स्क्रूज को खोल लेते हैं। एंड गाइस ये चीज़ करने के पहले मैं आप लोगों को टेक यूट्यूब फैमिली होने के नाते आप लोग एक बहुत ही बोनस पॉइंट बता देता हूँ, कह सकते हो बोनस टिप्स। ये कि अगर जब भी आप इस तरीके के किसी भी कीबोर्ड को खोलेगा तो बाजू में या फिर साइड में जो जगह है वहाँ पर कुछ इस तरीके से गैप या फिर कह सकते हो कुछ इस तरीके से रख के
आपका जो कीबोर्ड है उसको थोड़ा सा हैंग करके रखिएगा, ताकि आपका जो कीबोर्ड का कीज है वो उस सरफेस के अंदर ना चुभे। अगर इसके साथ मतलब क्लिक हो जाएगा या फिर कह सकते हो अटैच हो जाएगा, तो आपका जो कीज है वो प्रेस हो जाएगा, एंड आप जब इसका जो बैक पोर्शन है उसको खोलने वाले उस वक्त वो सभी के सभी कीज जो है बिछड़ जाएगा, खुल जाएगा। इस वजह से जो है आप लोगों को इस तरीके का करना है। एंड गाइस अभी फिलहाल जो है हम लोगों ने इसका पीछे का पोर्शन को पूरा खोल लिया, एंड इसको जो है बहुत ही आराम से धीरे धीरे तरीके से हम जो इसको खोल लिया। एंड अमेजिंग बात यहाँ पर गाइस आप लोग देख सकते हो, इसका पीछे में जो लुक है काफ़ी औसम है। एंड गाइस ये जो प्लास्टिक टाइप का जो ट्रांसपेरेंट एक पीसी बोर्ड है, यही बहुत ही अहम चीज़ है एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड के अंदर। इसी के अंदर आपका जो कीज है वो जाके यहाँ पर क्लिक होता है, एंड यहीं से सही आपका डेटा जाके आपका इस मेम्ब्रेन के अंदर जाता है। जो ग्रीन वाला पीसी बोर्ड देख रहे हो वो है आपका मेन मेम्ब्रेन, एंड ये जो ट्रांसपेरेंट वाला है वो आपका कीबोर्ड के अंदर लगा हुआ रहता है, एंड उसी के अंदर जो है कि आपका कमेंट देता है। सो गाइस आप लोगों को अब देखा था कि ये जो पीसी बोर्ड है जो ट्रांसपेरेंट वाला है ये किस तरीके का आप लोगों को देखने को मिलता है। एंड गाइस अमेजिंग बात तो ये है कि इसके अंदर किसी भी तरीके का आप लोगों को सोल्डरिंग नहीं देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी कमाल है यार। मतलब कि ये इतना सारे कुछ चीज़ें बिना कोई सी सोल्डरिंग के होता है। जितने ये जो कनेक्टर्स है ये जो है आपका उस पिन के अंदर से ही लगा हुआ रहता है, और एक अटैचमेंट या फिर कह सकते हो अटैचमेंट के लिए ये वाला चीज़ यूज़ किया जाता है। इसको क्या कहते हैं हमको नहीं पता, फिर खैर छोड़िए, इस स्ट्रिप को रख देता है। एंड कैसे आप लोग देख सकते हो ये जो ट्रांसपेरेंट चीज़ है ये जो आप लोगों को 3 लेयर्स के अंदर देखने को मिल जाता है। सो गाइस सबसे पहले तो इन तीनों को ही थोड़ा सा साइड रखते हैं, क्योंकि बाकी और भी काफ़ी सारे चीज़ें जो है एक्सप्लोर करना है हमको। सो गाइस ये हमने जो है रख दिया। एंड गाइस अगर हम इस कीज को टैप करते हैं, मतलब कि प्रेस करते हैं, किस तरीके से ये काम करता है आप लोग देख सकते हैं। ये ऊपर की तरफ आ जाता है, एंड ये जो मतलब जो रबर टाइप का चीज़ है ये जाके आपका जो ट्रांसपेरेंट पीसी बोर्ड है उसके अंदर जाके क्लिक करता है, एंड वहाँ से ही जाके आपका डेटा वगैरह देता है आपका मेम्ब्रेन के अंदर। एंड गाइस देख लेते हैं ये जो मेम्ब्रेन है किस तरीके का देखने को मिलता है। सो गाइस आप लोग देख सकते हो इसके अंदर काफ़ी सारे चिप्स लगा हुआ है, एंड गाइस काफ़ी सारे डिजिटल इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट लगा, मतलब कि इलेक्ट्रिकल मैकेनिज्म लगा हुआ है। एंड उसके साथ साथ आप लोगों को काफ़ी सारे यहाँ पर पिन्स देखने को मिल जाता है, जो कि पहले ही मैंने बता चुका हूँ, जिसके अंदर किसी तरह का सोल्डरिंग नहीं देखने को मिलता। बिना सोल्डरिंग के इतना काम चीज़, ओ हो, इतना काम बहुत ही दमदार है। एंड गाइस आप लोग देख सकते हो कितना कमाल का लगता है नीचे की तरफ से। एंड मैंने पहले ही बताया था कि जब आप किसी भी इस तरीके का चीज़ों को खोलेंगे तो आप इसको ज़रूर गौर से रखिएगा, वरना कुछ इस तरीके का आपको नतीजा देखने को मिलेगा। जी हाँ गाइस, जब आप इसको कुछ इस तरीके हैंग करके रखिएगा ताकि आपका जो कीज़ है वो नीचे के सरफेस के अंदर ना क्लिक पड़ जाए, ताकि आपका जो कीज़ का जो बटन है वो सही सलामत रहे एंड आपका काम ना बिगड़ जाए। सो इसको बहुत ही मेहनत के बाद, इसको काफ़ी टाइम के बाद इसको हमने लगाया। सो अब जो है फटाफट से जो है इसको फिर से लगा देते हैं। एंड कैसे आप लोग देखना कि पूरा का पूरा फिर से उसी तरीके का देखने को लग जाएगा। इसको जो है सिंपली हमने इसके अंदर लगा दिया है एंड काफ़ी अच्छे से काम करने वाला फिर से। सो इसको जो है थोड़ा सा एकदम आराम से धीरे धीरे आप लोगों को रखना है। एंड कैसे आप लोग देख सकते हो थोड़ा बहुत प्रॉब्लम दे देता है, जब भी आपको थोड़ा हल्का सा भी अगर यहाँ पर टच हो गया तो इधर उधर हो जाता है। इस वजह से जो है इसके अंदर थोड़ा बहुत दिक्कत देखने को मिल जाता है। सो गाइस इसके अंदर जो है इस स्ट्रिप को लगा देते हैं फटाफट से। सो गाइस ये लगा देने से बस भाई काम खत्म, काम खत्म। मतलब कोई सोल्डरिंग का कुछ ही नहीं है, बहुत ही बढ़िया। अब जो है बात आता है इसका फिर से बिल्ड कर देना, मतलब इसको टाइट कर देना। तो गाइस इसको तो हमने एकदम बहुत ही अच्छे से फिर से लगा दिया पीछे का पोर्शन। एंड गाइस आप लोग बाद में गाइस देख सकते हो ये किस तरीके का आप लोगों को देखने को मिल रहा है। ये एकदम पूरा पहले की तरह ही देखने को मिल रहा है। इसके अंदर ऑलमोस्ट सभी के सभी कीज जो है सही सलामत हो चुका है।
तो आई होप कि आप लोग जो है इस मेम्ब्रेन कीबोर्ड को आप लोग देख लिए होंगे, काफ़ी पसंद ज़रूर आएगा। एंड गाइस अगर हो सके तो गाइस आप लोगों को जो है एक मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में भी इस तरीके से आके मैं दिखा सकूं। फिलहाल मेरे पास तो उतना नहीं है, मतलब फ़िलहाल तो मेरे पास वो नहीं है, मतलब एक मैकेनिकल कीबोर्ड है नहीं। तो मैकेनिकल कीबोर्ड वैसे भी काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव आता है, मतलब 3000 से 4000 रुपये में आता है, जहाँ पर कि आप लोगों का एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड कम से कम प्राइस के अंदर देखा जाए तो 350 से 400 रुपये में मिलता है। मतलब कहाँ पर 350 से 400 और कहाँ पर 3500 से 4000, मतलब आप लोग समझ ही लो कितना ज़्यादा प्राइस हुए हैं। हालांकि मेम्ब्रेन कीबोर्ड की काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का आता है, काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का आता है। गेमिंग मेम्ब्रेन कीबोर्ड जो होता है वो लगभग 1500 से 2000 रुपये का आता है। एक मेरे पास है ऐसा दो मेम्ब्रेन कीबोर्ड है मेरे पास, जो कि एक जेब्रॉनिक्स का है और एक शायद अल्टीमेट एटॉम इस टाइप का कुछ एक नाम था, भूल गया मैंने नाम को इसको। तो जेब्रॉनिक्स का एक ट्रांसफॉर्मर कॉम्बो है, वो भी काफ़ी दमदार एक मेम्ब्रेन है, बट वो गेमिंग रगेड क्वालिटी का ही कीबोर्ड है। सो गाइस आई होप कि आप लोग जो वीडियो है ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। सो मैं मिलता हूँ मेरा नेक्स्ट ऐसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजिकल वीडियो के साथ। सो बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, थैंक्स फॉर वॉचिंग।